Most welcome in ACP program, year 1, module 1, session 8. Today's topic is being a truth seeker. Students discover different ways in which we can awaken our truth seeking spirit. Today we explore the sixth universal possibility, being a truth seeker. In unit 1, we will learn a truth seeker is a person who searches for the truth in anything and how do people search for the truth. So let us explore this through some examples. In exploration 1, meet Rekha Dikshit, a scientist. Rekha is searching for truth scientifically. She asks questions with a curiosity to know the deeper truth. Why is this water making people fall ill? So to know this, she experiments to find out what works practically. So what will happen if I add this chemical to the water? She observes and studies things closely to deepen her understanding before arriving at the truth. After observing the things, she finds there are some red spots in this water. So what does that mean? Here is the question for you. Why do you think we are calling Rekha a truth seeker? तो आपने ये तो देखा कि रेखा पहले सच की खोज करती है कि ये पानी लोगों को बीमार क्यों कर रहा है. तो इसके लिए वो एक्सपेरिमेंट्स करती है, सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करती है, उसके बाद ही वो किसी कंक्लूजन पर पहुंचती है. दस आई टू कैन अवेकन माई पॉसिबिलिटी ऑफ बींग अ ट्रूथ सीकर बाय सर्चिंग फॉर ट्रूथ साइंटिफिकली. इन दिस एक्सप्लोरेशन मीट मिस्टर प्रकाश सिन्हा, अ जज इन द हाई कोर्ट. मिस्टर सिन्हा इज सर्चिंग फॉर द ट्रूथ इन केस टू गिव अ जस्टिस. First thing he does, he asks questions to go deeper to find out the truth. He wants to know first who is guilty in this case. Second thing, he understands all the arguments of the lawyers of both sides. And third, he listens carefully to all witnesses and checks whether they are being truthful or not. Fourth thing he does, he carefully studies all the evidence presented in the court. And at last, after thinking about all of this, he makes a judgment on what is the truth. So why do you think we are calling Mr. Sinha is a truth seeker? Think about that. So yeah, Mr. Sinha अपने जज की गरिमा को बनाए रखने के लिए पूरा प्रयास करते हैं कि वो सत्य के खोजी बने और उनसे कोई भी गलत डिसीजन ना लिया जाए. सो नाउ आई ऑल्सो कैन से दस आई टू कैन अवेकन माई पॉसिबिलिटी ऑफ बींग अ ट्रूथ सीकर बाय सर्चिंग फॉर ट्रूथ साइंटिफिकली एंड बाय सर्चिंग फॉर ट्रूथ इन सोसाइटी टू लिव इन जस्टिस, इक्विटी एंड फ्रीडम. In this exploration, meet Prem and his friend Ajay. Prem is searching for truth in his relationship with Ajay. So here you can see in the picture that Ajay and Prem are close friends. One day, a girl came and said, "Prem, do you know what Ajay has been telling people about you?" Then Prem said, "I thought Ajay was my friend, yet he has been saying bad things about me to others." And now, you can see here, once best friends, now they would not even look at each other. And mostly, this thing has happened with you also. So, but after some time, but when Prem's anger calmed down, he began thinking, "Ajay is my friend and I trust him. Why would he say something like this?
आई शुड एटलीस्ट टॉक टू हिम डायरेक्टली एंड फाइंड आउट व्हाट द ट्रूथ इज. सो प्रेम टॉक्स टू अजय डायरेक्टली. अजय, हाउ कुड यू से सच थिंग्स अबाउट मी? विमल सेड दैट यू टोल्ड हर. देन अजय सेड, विमल मस्ट हैव मिसअंडरस्टूड. I would never say such things about you, and what I had really told her was. So now, by taking the efforts to understand the whole truth in the matter, Prem and Ajay became friends again. तो ऐसी situations तो कभी ना कभी आप लोगों के सामने भी आई होगी. ऐसा होता है कि हमें misunderstanding हो जाती है किसी के बारे में. तो क्या हमें उसे बात ना करके अपने रिलेशनशिप को वहीं ख़त्म कर देना चाहिए, या सामने बैठकर एक टेबल टॉक करके सारी चीज़ों का क्लैरिफिकेशन करके हमें अपने रिलेशनशिप को बचाने की कोशिश करनी चाहिए? सो दिस इज़ द क्वेश्चन फॉर यू. व्हाट डू यू थिंक वी आर कॉलिंग प्रेम आर ट्रूथ सीकर? आप जान ही गए होंगे, अगर प्रेम चाहता तो अजय से बिल्कुल बात नहीं करता और वो फ्रेंडशिप हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती. लेकिन यहाँ पर प्रेम ने सामने आकर बात की और इस तरह से उसे सच्चाई का पता भी चला. सो दस आई टू कैन अवेकन माई पॉसिबिलिटी ऑफ बींग अ ट्रूथ सीकर बाई सर्चिंग द ट्रूथ साइंटिफिकली, बाई सर्चिंग फॉर ट्रूथ इन सोसाइटी टू लिव इन जस्टिस, इक्विटी एंड फ्रीडम, एंड बाई सर्चिंग for truth in our relationships also. In Exploration 4, meet Swami Vivekananda, born as a Narendranath Datta. Swami Vivekananda searched for truth in religion and spirituality. He used to read a lot to understand what Western and Eastern thinkers had to say. As a youth, he wanted to know whether God was real. So he met many different holy men to ask them whether they had seen God. और सबसे उनका एक ही क्वेश्चन होता था, Sir, have you seen God? He traveled all across India to study how her different people lived and to understand the real problems of India. Even as a boy, he meditated, seeing the deeper truth within. So why do you think we are calling Swamiji a truth seeker? So ऐसा हो सकता है कि कई बार हमें किसी चीज़ पर बिलीव ना हो, हमारे इतिहास में या हमारे धर्म में, हमारे अध्यात्म में जो चीज़ें हैं हम उस पर भरोसा ना कर पाएँ. स्वामी विवेकानंद जी को भी ऐसा लगा, तो उन्होंने सत्य का खोजी बनना स्वीकारा. पहले उन्होंने अच्छी प्रकार से सत्य की खोज की, तभी उन्होंने जो चीज़ें उन्हें लगी उसे एक्सेप्ट किया. सो आफ्टर सीइंग ऑल दिस थिंग दस आई टू कैन अवेकन माई पॉसिबिलिटी ऑफ बींग अ ट्रूथ सीकर बाई सर्चिंग फॉर ट्रूथ साइंटिफिकली एंड बाई सर्चिंग फॉर द ट्रूथ इन सोसाइटी टू लिव इन जस्टिस, इक्विटी एंड फ्रीडम, एंड बाई सर्चिंग द ट्रूथ इन आर रिलेशनशिप्स, और बाय सर्चिंग फॉर ट्रूथ in religion and spirituality. In Unit 2, we will learn about seeking truth in our day-to-day life. So let's explore this with some examples. In this exploration, in class 7C, all students are worried. Their pencil, erasers, pens, etc. are going missing. They think Shyam is taking them. Shyam is a quiet boy but unfriendly. I am sure Shyam is stealing, that is why he never talks to anyone in the class, one student said. And another said, I am sure Shyam is hiding some bad secret, otherwise why should he be so unfriendly? But on the other side, Preeti searches for the truth. We don't know where the missing things are going. Are they really stolen? Who could it be? Before accusing someone, we need to get real evidence. Who is the real thief? Let's keep a close watch and see what is happening. तो यहाँ देखा, सब बच्चे
बिना जाने बूझे, बिना सच का पता लगाए शाम को जो एक बिल्कुल ऐसा बच्चा है जो किसी से दोस्ती नहीं करता, चुप रहता है, उसी को वो एक तरह से थीप समझ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर प्रीति जब तक सच की खोज नहीं कर लेती, पता नहीं लगा लेती, वो उसे गिल्टी मानने के लिए तैयार नहीं है। सो हाउ इज़ प्रीति ट्राइंग टू सीक द ट्रूथ इन दिस सिचुएशन? सो हियर प्रीति इज़ नॉट मेकिंग अप हर माइंड दैट श्याम इज़ गिल्टी। बिफोर शी फर्स्ट इन्वेस्टिगेट द मैटर टू लुक फॉर एविडेंस, शी इज़ सर्चिंग फॉर द ट्रूथ ऑफ हु इज़ रियल थीप एंड हु एवर इट मे बी। तो ऐसी सिचुएशन में परिस्थिति तो आप सबके सामने भी आई होगी, और शायद कई बार हम लोग भी किसी ऐसे बच्चे के साथ गलत करते हैं जो गिल्टी होता ही नहीं है वाकई में। तो आइंदा कभी ऐसी सिचुएशन आपके सामने आएगी तो सबसे पहले हमें सत्य का खोजी बनना है, हमें सत्य की खोज करनी है कि कौन इस चीज़ के लिए ज़िम्मेदार है। एंड हियर इज़ द एक्सप्लोरेशन 6। ज्योति लव्स हिस्ट्री। Once she found an article about ancient Indian civilization, she shares it with her friends. This is what happened. Jyoti said, I read this article where experts say that they have found proof that river Saraswati really existed long ago. Do you believe this? Could be true. So Pooja says, I don't believe all this. All these ancient things are stories made up by the people. And Smita said, it seems like these experts have done many years of research in the scientific way. So who has written this article? Can we trust them? Let's search for more information on this. But here, Rakhi is thinking, when I shared an article yesterday, Jyoti disagree with me. So why should I agree with her now? I will prove that she is wrong. So who among Jyoti's friends is really seeking truth and who are not? Why and why not? And here is the answer. Smita focuses on finding out whether what the article says is true or not. And if the writers of the article can be trusted, so she tries to get more information and proof on the subject so that she knows what is the truth. तो यहाँ पर स्मिता पूरी तरह से कोशिश करती है, यानी कि वो सत्य का खोजी बनना चाहती है, वो सत्य की खोज करना चाहती है। पहले तो वो ये देखती है कि जो आर्टिकल है वो सही है या गलत है, पहले वो इस चीज़ पर फोकस करती है, और उसके बाद अगर उसे लगता है कि इन पर ट्रस्ट किया जा सकता है, तो वो वहीं रुकना नहीं चाहती, वो आगे भी सर्च करके उसके बारे में और जानकारी हासिल करना चाहती है। बट वहीं पर पूजा हैज़ ऑलरेडी डिसाइडेड दैट एंशियंट थिंग्स आर ऑल स्टोरीज मेड अप बाय द पीपल, सो शी हैज़ क्लोज्ड हर माइंड टू सर्चिंग फॉर द ट्रूथ। यानी यहाँ पर पूजा सच की खोज करना ही नहीं चाहती, क्योंकि पहले से उसने अपना माइंड मेकअप किया हुआ है कि ये सब स्टोरीज होती हैं, सब झूठ होता है, इसमें सच्चाई कहीं नहीं होती, तो वो सच को जानना ही नहीं चाहती। एंड हियर राखी फोकसेस ऑन प्रूविंग शी इज राइट एंड ज्योति इज रॉन्ग। सो बिकॉज हर फीलिंग्स आर हर्ट, शी डजंट केयर अबाउट द ट्रूथ। तो कल कुछ ऐसा हुआ था कि ज्योति उससे किसी मैटर पर या किसी बात पर एग्री नहीं हुई थी, तो उसे लगा था उसने उसकी फीलिंग्स को हर्ट किया था उसे गलत प्रूव करके। तो यहाँ पर राखी जानना ही नहीं चाहती कि इस आर्टिकल में कोई सच्चाई है नहीं है, वो सिर्फ अपना बदला निकालना चाहती है ज्योति के साथ, ज्योति को गलत प्रूव करके। तो एक तरह से यहाँ पर जो ट्रूथ सीकर है वो आपकी स्मिता ही है, जो कि जानने की कोशिश करती है कि वाकई में सच क्या है। And in this exploration, meet Naren again, the young Swami Vivekanand. Whenever she was child, that one incident on that time. Naren loved to hang and play on champaka tree in friend's house. So the grandfather of the house, concerned about the boy's safety and the damage to the flowers of the tree, tried to scare them. वो सब बच्चों को डराने की कोशिश करते हैं, और देखिए क्या कहते हैं उन्हें,
यू मस्ट नॉट क्लाइम दैट ट्री अगेन. अ ब्रह्म दैत्य लिव्स ऑन द ट्री एंड ही गोज अबाउट एट नाइट एंड ब्रेक्स द नेक्स ऑफ दोज हु क्लाइम द ट्री. तो वो एक कहानी ऐसे ही बता देते हैं उन बच्चों को कि यहाँ पर एक भूत रहता है जो बच्चों की गर्दन को तोड़ देता है. एज सून एज द ग्रैंडफादर लेफ्ट नरेन क्लाइम द ट्री अगेन. ग्रैंडफादर के जाते वो दोबारा से चढ़ जाता है तो उनमें से एक बच्चा बोलता है, आरंट यू अफ्रेड दैट ब्रह्म दैत्य विल ब्रेक योर नेक. सो देखिए नरेंद्र टोल्ड, डोंट बिलीव एवरीथिंग दैट पीपल टेल यू. Why my neck would have been broken long before if the grandfather's story were true. तो यहाँ पर वही कहते हैं कि ऐसे थोड़ा ना किसी ने कुछ भी कहा तो हम उस पर यकीन कर लोगे. तो यहाँ पर नरेंद्र किस तरह से सत्य की खोज करते हैं कि अगर वाकई में ये कहानी सच है या होगी तो मेरी नेक ज़रूर टूटेगी, और नहीं टूटी है इसका मतलब वो स्टोरी रॉन्ग थी. So how is young Naren seeking truth in this situation? तो उन्होंने practical करके यहाँ पर सच्चाई को जानने की कोशिश की. And see in this exploration, one day while reading a magazine, Amita finds an article that goes against what her textbook says. Oh, what this article says is different from what is given in my textbook. Then what is the truth? Or what is the true story? How will Amita go about seeking the truth in this situation? That is what action can she take? So, आपकी भी पास भी अगर ऐसी सिचुएशन आएगी तो आप कैसे ढूंढना चाहेंगे सच को? तो या तो आप अपने टीचर से बात करेंगे, है ना, या फिर इसकी जो नॉलेज है वो आप और कहीं से भी जानना चाहेंगे जिससे आपको पता चल सके कि मैगजीन में गलत है या बुक में ही कोई मिसप्रिंटिंग हुई है. लेकिन आप सच को तो जानना चाहेंगे ना. इन दिस एक्सप्लोरेशन हेयर इज अ पराग. पराग हैज़ अ लकी ब्लू पेन एंड ही बिलीव्स हिज एग्जाम गो वेल व्हेन ही यूजेस दिस पेन. तो यहाँ दो सिचुएशन है आपके सामने. पहली है जब पराग के पास उसका वो लकी पेन है. वाओ, दिस इज सच एन इजी पेपर, आई नो ऑल द आंसर्स, थैंक्स टू माय लकी पेन आई डिड वेरी वेल इन माय एग्जाम्स. और दूसरी सिचुएशन है जब किसी वजह से उसका पेन खो जाता है. सो वन डे ओ नो आई हैव लॉस्ट माय पेन, व्हाट विल आई डू फॉर टुमोरोज एग्जाम. So Parag is so worried about the pen that he is not able to study. तो बस वो यही सोच रहा है, मुझे मालूम था कि मेरा जो पेपर है वो बहुत बुरा जाएगा क्योंकि मेरे पास मेरा वो लकी पेन नहीं है. So this incident of doing badly in his exams confirms the superstition in Parag's mind, and that only with his lucky pen, lucky blue pen, will his exam go well. तो इस परिस्थिति में आप पराग को सत्य का खोजी होने में किस प्रकार सहायता करेंगे, क्योंकि वो जो सोच रहा है वो तो सच नहीं है. तो वह सत्य को किस प्रकार खोज सकता है, यानी वो अपने दिमाग से इस बात को पहले तो हटाए कि एक ब्लू पेन ही उसके लिए लकी नहीं है, और अपना ध्यान उससे हटा के अपनी परीक्षा के लिए अच्छे से अगर प्रिपरेशन करें और एग्ज़ाम देने जाए तो ऑब्वियसली उसका एग्ज़ाम किसी भी पेन से अच्छा होगा अगर उसकी तैयारी अच्छी होगी. सुपरस्टिशंस क्रिएट फियर इन द माइंड. हाउ कैन द सर्च फॉर ट्रूथ हेल्प अस ओवरकम सच फियर्स. सर्च ट्रूथ इन सोसाइटी. तो उपहार सिनेमा की दुखद घटना आप में से कुछ लोग जानते भी होंगे, नहीं जानते हो तो आप इसके बारे में सर्च करके देख सकते हैं. जून 1997 में दिल्ली के उपहार सिनेमा में आग लग गई थी जिसमें जो भगदड़ मची उसे घुटन के कारण वहां पर 59 जो लोग थे वो मारे गए थे और 100 से भी ज़्यादा वहां पर घायल हो गए थे. लेकिन सिनेमा के अधिकारियों ने इसकी जिम्मेदारी लेने से बिल्कुल मना कर दिया था. उनका कहना था कि उनकी गलती से ये सब नहीं हुआ. तो पीड़ितों को न्याय दिलाने के लिए
इस हादसे से प्रभावित परिवारों ने उचित जांच करने के लिए एक एसोसिएशन का गठन किया और अंत में ये जो सारी इन्वेस्टिगेशन थी वो सीबीआई के पास पहुंच गई। सीबीआई की जांच में पाया गया कि सिनेमा के अधिकारियों ने बहुत सारे जो सेफ्टी रूल्स थे उसको का भी उन्होंने उल्लंघन किया था, उनका पालन ही नहीं किया था। जैसे आप कह सकते हैं कि उनके जो इमरजेंसी जो एग्ज़िट होते हैं वो पूरी तरह से बंद थे, अवरुद्ध थे, और जो इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफार्मर वगैरह थे वो भी वहाँ नहीं बनाए गए थे, जो कि सबसे बड़ी मेजरमेंट होती है सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से। इस मामले में और इस केस को लेकर एसोसिएशन ने कम से कम 134 डेज़ 134 दिनों तक पूरी तरह से संघर्ष किया। सार्वजनिक स्थानों इत्यादि की सुरक्षा के लिए नागरिक अधिकारों अधिकारियों को जिम्मेदार होना चाहिए या नहीं, तो इस विषय पर बहुत ज़्यादा डिबेट्स हुए, बहुत सारी परिचर्चाएं हुई, उससे एक जागरूकता अभियान भी चलाया गया। 2006 में यह मुकदमा कोर्ट में दोबारा खोला गया और जो हाई कोर्ट थे उसमें मनु शर्मा को अपराधी घोषित करते हुए आजीवन उसे कारावास की सजा सुनाई गई। 2010 में अपील के बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने इस निर्णय का समर्थन किया, यानी उसके खिलाफ ये भी की गई कि उसे छोड़ दिया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को नहीं माना। पीड़ितों को पर्याप्त मुआवजा दिया गया, यानी उन्हें पर्याप्त एक पैसा दिया गया उसके लिए जिसके लोग घायल थे या मर चुके थे, उन्हें न्याय मिला। और यह सुनिश्चित करने के लिए कि एसोसिएशन ने 2016 तक कई मामलों के लिए संघर्ष जारी रखा था, ये सब जानने के लिए कि उन सबको, एक एक बंदे को जो वहाँ का पीड़ित था, उन्हें जो पैसा था वो मिल जाए जिससे आगे उनका परिवार चल सके। ये तो है कि पैसे से न चीज़ें वापस आती हैं, न लोग वापस आते हैं, जिनके घरों से उनके प्यारे, उनके रिलेटिव्स, उनके माता पिता या बड़े या छोटे या किसी के बच्चे गए होंगे वो तो वापस नहीं आ सकते। लेकिन फिर भी कहते हैं कि सत्य की खोज होना बहुत ज़रूरी था, जो गिल्टी था उसका पकड़ा जाना बहुत ज़रूरी था, जो कमियां थी उनका उजागर होना भी बहुत ज़रूरी था, और साथ साथ जो बेचारे पीड़ित परिवार थे, पीड़ित लोग थे, उनकी सहायता करना भी बहुत आवश्यक था। तो समाज में न्याय दिलाने के लिए भी सत्य की खोज किस प्रकार सहायक हो सकती है, ये आप भी सोचिए। इन यूनिट थर्ड वी विल मीट सम ट्रूथ सीकर्स। तो सबसे पहले जो आपके सामने स्क्रीन पर है वो है अल्बर्ट आइंस्टीन, जो कि एक साइंटिस्ट है और ट्रूथ सीकर का ये एक बहुत बेस्ट एग्जांपल है, जिन्होंने साइंस की एक इक्वेशन भी दी है, E=mc². तो जो अल्बर्ट आइंस्टीन थे वो कहते थे कि मैं जानना चाहता हूँ कि भगवान ने संसार की रचना कैसे की। और ये जो सेकेंड पर्सन है वो है एस रामानुजन, जो कि एक मैथमेटिशियन है, ये भी सत्य की खोजी का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। इनका कहना था कि मेरे लिए किसी भी इक्वेशन का कोई मतलब ही नहीं है जब तक कि वो भगवान के विचार को व्यक्त नहीं करता। और ये है वॉल्ट व्हिटमैन, जो कि एक पोएट है, और ये भी ट्रूथ सीकर का एक बेस्ट एग्जाम्पल है, जिन्होंने काव्य और साहित्य में अपना नाम किया है, लिटरेचर और पोएट्री में सबसे ज़्यादा इनका नाम लिया जाता है। इनका भी कहना था कि अंधकार और प्रकाश के हर क्षण में चमत्कार है, कोई भी उजाला या अंधकार होता है तो उसमें एक मिरेकल अवश्य होता है। इन्हें तो आप सब जानते ही हैं, महात्मा गांधी सामाजिक एवं राजनीतिक नेता, ये भी एक बहुत बड़े ट्रूथ सीकर थे, जिन्होंने सोशल और पॉलिटिकल जीवन में अपनी इस बात को प्रूव करके भी दिखाया। वो हमेशा कहते थे कि मैं भगवान को सत्य के रूप में ही पूछता हूँ और मैं अभी उन्हें ढूंढ नहीं पाया हूँ, किंतु मैं उन्हें ढूंढने का प्रयास कर रहा हूँ, अर्थात ढूंढ रहा हूँ। ये हैं जे कृष्णमूर्ति, एक फिलोसोफर और टीचर, ये भी एक ट्रूथ सीकर थे, जिन्होंने धर्म में, रिलीजन में सत्य को खोजने का प्रयास किया। सत्य की सत्य ही वास्तविक भगवान है, इसके लिए उन्होंने संपन्न मस्तिष्क की आवश्यकता होती है,
केवल ज्ञान से संपन्न नहीं बल्कि सरलता से संपन्न। सिर्फ यही नहीं, लाइफ में और भी बहुत से ऐसे अपने नाम चुने हैं जो कि जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में और बहुत से ऐसे सत्य की खोजी हैं जिन्होंने किसी न किसी फील्ड में सत्य की खोज करने की कोशिश की। जैसे आप साइंस में देख सकते हैं स्टीफन हॉकिंग्स, जेसी बोस, आइजक न्यूटन। ऐसे ही आप मैथ्स में देख सकते हैं देस्क्रॉट्स, गॉस, यूलर और आर्यभट्ट। काव्य और साहित्य में, लिटरेचर में और पोइट्री में अरबिंदो, रूमी, रविंद्रनाथ टैगोर, विलियम वर्ड्सवर्थ। ऐसे ही आपकी सोसाइटी और पॉलिटिकल करियर में अगर आपने देखा हो तो मार्टिन लूथर किंग, नेल्सन मंडेला, अब्राहम लिंकन। और अगर हम रिलीजन में कहें तो संत तुकाराम, गुरु नानक, हिप्पो के संत अगस्त और भी बहुत सारे ऐसे हैं जिनके नाम यहाँ नहीं दिखाए जा रहे हैं। सो द समरी ऑफ सेशन कि हम सब भी अपने अंदर सत्य का खोजी होने की संभावना को जागृत कर सकते हैं। आई टू कैन अवेकन माई पॉसिबिलिटीज फॉर ट्रूथ सीकर, वैज्ञानिक तरीकों से सत्य की खोज करके या समाज में सत्य की खोज करके न्याय, समानता और स्वतंत्रता से जीने के लिए, और उसी तरह से अपने रिश्तों में सत्य की खोज करके या धर्म व अध्यात्म में सत्य की खोज करके। सो नाउ एंड ऑफ दिस सेशन, होप यू लाइक इट। तो अगेन वी विल मीट इन न्यू सेशन, सो वेट टिल देन, बाय बाय एवरीवन।